गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। सो गाइस, आप देख रहे होंगे मेरे सर में इतनी सारी चोटी क्या कर रही है, बट क्या कर रही है वो मैं आपको आगे दिखाती हूँ क्या कर रही है। ठीक है, मैं ऐसे ही रिव्यू दे के हट नहीं जाती हूँ या यूज़ करना छोड़ नहीं देती हूँ। मैं मम्मा अर्थ का शैम्पू एंड कंडीशनर यूज़ कर रही हूँ और बहुत दिनों के बाद लिपस्टिक लगाई है तो फैल गई। Wow, it's look nice. Yeah. Oh, good. Okay, hey. I make 2 chotis now. In सारी chotis की एक choti. Can you see, guys? I make 2 chotis. So good. I look very beautiful. Oh. Can you see, guys, how many chotiयाँ I make? सो गाइज, आप देख सकते हो मैंने कम से कम 13 चोटी बनाई है और मैंने हर पार्ट में देख लिया है। मुझे इतना ज़्यादा डैंड्रफ नहीं रहा है अभी, क्योंकि मैं मामा अर्थ का एंटी डैंड्रफ शैम्पू यूज़ कर रही हूँ और वो भी लेमन और जिंजर वाला। यस। सो गाइज, मैंने बहुत सारी चोटी बनाई। कितनी सारी है देखो। ओके, सो क्या मैं ऐसे भी ओके मैं ऐसे भी कर सकता हूँ ना, इसको ऐसे करके। वाओ, दैट्स लुक अमेजिंग। कैन यू सी गाइस? वाओ, बहुत अच्छी लग रही है ऐसे भी। वाओ, इट्स लुक अमेजिंग। इज लाइक अफ्रीकन गर्ल्स जैसा लग रहा है बाबा। ओह माय गॉड। ओके, not at all. Come down. Okay, I'll make so many children like a children. मैं आई एम लुक लाइक अफ्रीकन गर्ल्स बहुत सारी चोटीज बनाती है, राइट? यस, इट्स ओके, होता होगा। आई डोंट केयर। सो गाइज, आप देख सकते हो मेरा ये फाइनल लुक है और मैंने बहुत सारी चोटीज़ बनाई हैं। चोटी इसलिए बनाई हैं क्योंकि मुझे चेक करना था कि मेरे सर में डैंड्रफ है या नहीं है, क्योंकि मैं अकेली रहती हूँ तो मुझे चेक करने वाला कोई है नहीं, तो मैं खुद ऐसे ही चेक कर लेती हूँ। बहुत सारी चोटी बना के फिर ऐसे करके चेक कर लेती हूँ। तो मैंने यहाँ पर 30 चोटी बनाई है और मैंने स्टार्टिंग में मम्मा अर्थ एंटी डैंड्रफ शैम्पू यूज़ करने के स्टार्टिंग में मेरे सर में बहुत ज़्यादा डैंड्रफ था और अभी मैं देख पा रही हूँ कि मेरे सर में बिल्कुल भी डैंड्रफ नहीं है। आप देख सकते हो, आप खुद देख सकते हो मेरे सर में डैंड्रफ इतना ज़्यादा नहीं, हाँ एक आध ही है। कैन यू सी गाइस? तो मुझे मम्मा अर्थ एंटी डैंड्रफ शैम्पू बहुत ही अच्छा लगा, बहुत ही यूज़फुल लगा, क्योंकि मेरा सारा डैंड्रफ साफ़ हो गया है। तो मुझे तो पर्सनली बहुत अच्छा लगा। गाइज, अगर आप भी बाय करना चाहते हो तो मेरा कूपन कोड यूज़ करके ऑनलाइन बाय कर सकते हो, फ्लिपकार्ट, अमेज़ॉन या फिर मिंत्रा, पर्पल, कहीं से भी आप मम्मा अर्थ का प्रोडक्ट बाय कर सकते हो और मेरा कूपन कोड यूज़ करोगे तो आपको 20% ऑफ मिलेगा। अगर कोई ब्रांड मतलब मम्मा अर्थ की वेबसाइट से पर्सनल यूज़ करोगे या फिर माई होल स्टोर्स है, फिर लोकल शॉप से भी मतलब बाय कर सकते हो, वो कोई टेंशन नहीं है। बट पर्सनली मैं कह रही हूँ कि अगर आप पर्पल, अमेज़ॉन या फिर फ्लिपकार्ट से यूज़ करोगे मेरा कूपन कोड, तो कैसा है ना कि फ्लिपकार्ट की तरफ से कोई डिस्काउंट होगा तो प्लस के मेरी तरफ से 20% डिस्काउंट मिलेगा, तो डबल डिस्काउंट में आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो आप मेरा कूपन कोड यूज़ करके ये शैम्पू और कंडीशनर
बाय कर सकते हो अगर आपके सिर में बहुत ज़्यादा डैंड्रफ है। अगर डैंड्रफ नहीं भी है, अगर आप अपने हेयर को लॉन्ग करना चाहते हो, मजबूत करना चाहते हो, तो भी आप ये शैम्पू एंड कंडीशनर बाय कर सकते हो। बहुत ही अच्छा शैम्पू कंडीशनर है गाइस, कसम से मैंने पर्सनली यूज़ किया है, तभी आपके साथ मैंने अपना खुद का रिव्यू, खुद का पर्सनल इस्तेमाल करने के बाद मैंने आपके साथ शेयर किया है। जैसे कि आप देख सकते हो, मेरे सर में पहले बहुत ज़्यादा डैंड्रफ था और बहुत ज़्यादा मेरे हेयर फॉल हो रहे थे, बट अभी बहुत कम हो गया है मेरा हेयर फॉल। और आप देख सकते हो मेरी रूट भी बहुत मजबूत हो गई है और बहुत ज़्यादा सिल्की हो गई है, आप देख सकते हो। और मैंने बहुत सारी चोटीज बनाई है, तो आप समझ सकते हो कि मेरे हेयर कितने माशाल्लाह हो गए हैं। बाकी मेरे हेयर टूटने झड़ने लगे थे बिकॉज ऑफ कलर की वजह से। मैंने तरह तरह के कलर यूज़ करना इस्तेमाल करना चालू कर दिया था, इस वजह से अब मैं नहीं करूँगी ज़्यादा कलर यूज़ मेरे सर पर, और मेरे जो नेचुरल हेयर है वही रहने दूँगी। सो गाइज, आज हिचकी गई। सो गाइज, मुझे कब से हिचकी आ रही थी, बट मैंने पानी पिया अभी खाना खा के, तो मुझे हिचकी चली गई। मैंने आधे से शूट किया क्योंकि मुझे कब से हिचकी हो रही थी, तो और मैंने हाफ वीडियो शूट किया बिकॉज मैं भूल गई थी कि मेरे सब्सक्राइबर को हिचकी पसंद है। सो गाइज, इतनी सी हिचकी थी मेरी आज की, क्योंकि ना मैं खाना खाने बैठी थी और अचानक से हिचकी आने लगी, तो मुझे लगा कि मेरे सब्सक्राइबर को तो हिचकी बहुत पसंद है, चलो थोड़ा सा शूट कर लेती हूँ इस बहाने। तो शूट कर लिया, कढ़ी चावल खा रही थी और पानी पिया, तो मेरी हिचकी चली गई।
गाइज आप इसका टेक्सचर देखो, बहुत ही प्यारा है। सो गाइज आप इसके लिए इतना ही। बाय, मिलते हैं नए वीडियो, नए ब्लॉग और नए ट्यूटोरियल के साथ। बाय गाइज।